छोटा सा गांव था, हरियाली से भरा। वहीं एक भूरे रंग का कुत्ता रहता था। नाम था शेरू। कोई उसका मालिक नहीं था, लेकिन वो सबका था। कभी किसी की गायों के साथ चलता, कभी बच्चों के पीछे दौड़ता। गांव के हर इंसान को लगता था कि शेरू उनके घर का हिस्सा है। पर शेरू का असली घर था गुड़िया। गुड़िया 8 साल की लड़की थी। शेरू को उसने बचपन में खेतों में घायल पड़ा देखा था। तब से दोनों साथ थे। वो स्कूल जाती, शेरू उसके पीछे पीछे चलता। बारिश में भीगती तो शेरू छत बनकर उसके ऊपर खड़ा हो जाता। भूख लगती तो दोनों एक ही रोटी आधा आधा खा लेते। शेरू के लिए गुड़िया उसकी दुनिया थी और गुड़िया के लिए शेरू उसका सबसे सच्चा दोस्त। एक दिन गांव में शहर से लोग आए। एक अमीर परिवार जो गांव में जमीन खरीदना चाहता था। गुड़िया के पिता को पैसे की बहुत जरूरत थी। उन्होंने जमीन बेच दी और एक वादा भी किया, गुड़िया को शहर ले जाएंगे पढ़ने के लिए। गुड़िया खुश थी, लेकिन शेरू वो कुछ नहीं बोला, पर उसकी आंखें गहरी हो गई थीं। जाते समय गुड़िया ने शेरू को गले लगाया। मैं जल्दी आऊंगी, वादा। शेरू ने बस उसका चेहरा चाटा, जैसे कह रहा हो मैं इंतजार करूंगा। 1 साल बीत गया। शेरू रोज उसी रास्ते पर बैठता जहां से गुड़िया गई थी। सर्दी, गर्मी, बारिश, वो वहीं बैठा रहता। लोग उसे बुलाते, खाना देते, लेकिन उसकी आंखें एक ही दिशा में टिकी रहती। कभी कभी वो रोता था बिना आवाज के, जैसे उसके अंदर कोई टूट चुका हो। फिर एक दिन गांव में खबर आई, गुड़िया की सड़क दुर्घटना में मौत हो गई। शेरू को किसी ने नहीं बताया, पर उसी शाम शेरू ने खाना नहीं खाया। उसने रोना बंद कर दिया। बस चुपचाप स्कूल के पास की दीवार के नीचे लेट गया, जहां वो और गुड़िया अक्सर बैठते थे। और उसी रात आखिरी बारिश में शेरू हमेशा के लिए सो गया। सुबह जब गांव वालों ने उसे देखा तो उसकी आंखें खुली थीं, आकाश की ओर, जैसे किसी को ढूंढ रहा हो या शायद मिल चुका हो। गांव वालों ने पहली बार महसूस किया कि जानवरों का प्यार शब्दों का मोहताज नहीं होता। उस दिन स्कूल के बाहर एक छोटी सी समाधि बनी, शेरू और गुड़िया की याद में। जानवर बोल नहीं सकते, पर उनका प्यार सबसे गहरा होता है। अगर कभी कोई आपकी तरफ उम्मीद से देखे तो उसे खाली ना लौटाए। प्यार वापस लौटता है, कभी इंसान बनकर, कभी शेरू बनकर।